अस्सलाम वालेकुम छोटे, क्या हाल है? कौन से नस्ल का है ये? गुलाबी बकरा। अच्छा गुलाबी बकरा है। कितने का बेच रहे हो? ये 1,40,000। 1,40,000 का फाइनल क्या होगा? फाइनल 1,30,000। अच्छा 1,30,000, जी उससे कम नहीं होगा? नहीं। अच्छा इसके दांत दिखा यार। अच्छा माशाल्लाह यार, ये बहुत खूबसूरत है। इसके कान कितने? इसके कान ये अच्छा 1.5 फुट के। अच्छा और कौन कौन से नस्ल हैं अपने पास? चलो आगे दिखाओ हमें। एक तुर्की है, टापरे हैं। एक बंगाली नस्ल है। अच्छा कौन सा है? बंगाली। ये वाला अच्छा ये बंगाली नस्ल का है। जी। अच्छा वो तुर्की का कौन सा है? तुर्की वो खड़े हैं दुम्बे, कौन से? दुम्बे दुम्बे। ये दुम्बे खड़े हुए हैं तुर्की के। इसको उठाओ, उठा टापरे उठा। ये तुर्की नस्ल। अच्छा ये तुर्की का है। हाँ वो खड़ा हुआ। माशाल्लाह दोस्तों, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हैदराबाद में ये तुर्की नस्ल के मतलब दुम्बे मौजूद हैं। और ये पंजाबी नस्ल। ये छोटा देखो कितना प्यारा है। और दूसरे हमें नस्ल दिखाएं आप। ये कितने का है छोटे? ये कितने का है? ईरानी ये 90,000 जी 90,000। अच्छा 90,000 रुपये का है। ये कौन सा नस्ल है? ये भी गुलाबी है। अच्छा ये भी गुलाबी है। ईरानी अच्छा ईरानी दिखाओ हमें। ईरानी आपको दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि ये कितनी बड़ी है। इसको पकड़ के ओए, छोड़ दे आराम से, सारे दुम्बे अंदर चले जाएंगे। इधर लेके आ। ये ईरानी कौन सा ईरानी है छोटे? हमें दिखाओ। अच्छा वो ब्लैक वाला। दोस्तों आप ये देख सकते हैं ये ईरानी नस्ल का है। यहाँ पर तुर्की नस्ल के भी हैं। छोटे इसकी कीमत क्या है? इसका 90,000। अच्छा 90,000 रुपये। ये कौन सा नस्ल है? ये तुर्की। ये तुर्की नस्ल के है। अच्छा इसके सींग ऐसे क्यों हैं यार? ये पहाड़ी का है भाई। अच्छा ये पहाड़ी नस्ल का है। हाँ, पहाड़ी नस्ल का है। अच्छा टापरा भी है। ये भी बहुत अच्छा है। टापरा अच्छा ये टापरा है। नहीं टापरा है। अच्छा ये टापरा है। अच्छा इसके सींग हरण जैसे क्यों हैं? ये पहाड़ी इलाका हरण है। है, हरण। अच्छा ये शक्ल देखो। अच्छा हरण जैसे। ये बिल्कुल हरण जैसा है। हाँ। हाँ। ये भी बहुत अच्छे हैं। ये भी टाप रही है। अच्छा ये टापरा ही हैं। हाँ, ये हट वो जाओ है, तो बकरे। तस्वीर तो निकाले। थोड़ा हट जाओ। सा हट जाओ, मैं तस्वीर निकालूंगा। ये कौन सा नस्ल है? ये ये टापरा टापरा है। है। टापरा अच्छा दोनों टापरे हैं। कीमत क्या है छोटे इसकी? कीमत 30,000 30,000। और इसकी 40। अच्छा इसकी 30, इसकी 40,000। और ये कामोरी है। हाँ ये कम है। अच्छा ये कामोरी नस्ल का है। ये कितने का है? ये तकरीबन पड़ जाएगा कितने का है? 70 का। कौन सा भाई? ये वाला। ये हाँ ये 55 का है। अच्छा 55 का है ये। ये खड़ा हुआ है वो 55 ये का। वीआईपी बकरा है माशाल्लाह। ये भी बहुत अच्छा बकरा है। क्या लग दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि ये ईरानी नस्ल का है। और ये माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है ना। ये ईरान का है? बंगाल का है? बंगाल बंगाल का है। अच्छा इसको थोड़ा सा चलाओ, इसकी खूबसूरती देखें। ये इसको बांध दो। थोड़ा सा साइड करो, थोड़ा सा साइड करो आप दोनों।
दोस्तों यहाँ पर तकरीबन 100 के करीब जानवर मौजूद हैं और जैसा कि आपने देखा कि यहाँ ईरान के हैं और तुर्की के हैं, बंगाल के हैं और माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत हैं। और ये जो आपने सबसे बड़ा देखा इसका तकरीबन इसकी तकरीबन कीमत जो है वो 1,40,000 रुपये और इसका कीमत 1,30,000। अच्छा। और ये जो मंडी है, मैं इस मंडी की लोकेशन आपको बताऊं कि ये मंडी हैदराबाद हाईवे पर मौजूद है, अयूब होटल के करीब मौजूद है। आपको यहाँ आ सकते हैं। माशाल्लाह ब्लॉक के नाम से। अच्छा, माशाल्लाह ब्लॉक के नाम से ये मंडी है। और ये ईरान है। आईडी का नाम क्या है? जी, आईडी का नाम यूट्यूब बकरा